Welcome to this math session, students. In this math session, we are going to discuss your level 2 questions of in-class exercise of ATEM 3.4, which is basically covering all the topics, all the definitions and properties of rhombus, rectangle, as well as square. Last class में अभी तक हम level 1 के सारे questions खत्म कर चुके हैं. उसका पूरा हमने chart समझा था, वो क्या है वो समझा था. आज इन क्लास एक्सरसाइज लेवल टू के क्वेश्चंस शुरू किए जाएं. सो कैन यू से दिस फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ लेवल टू और पर्टिकुलरली आई कैन से क्वेश्चन नंबर 5 ऑफ इन क्लास एक्सरसाइज. यस, वेरी गुड. हियर दे आर टेलिंग दैट द डायगोनल्स ऑफ अ रॉम्बस आर 6 सेंटीमीटर एंड 8 सेंटीमीटर. रॉम्बस के डायगोनल आपको 6 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर दिए गए. फाइंड द लेंथ ऑफ ईच साइड ऑफ रॉम्बस और द डायगोनल्स ऑफ अ क्वाड्रिलेटरल आर 6 सेंटीमीटर एंड 8 सेंटीमीटर. If diagonals bisect each other at right angle, what is the length of each side of quadrilateral, right? Now we definitely know that कि rhombus की property है, rhombus में उसके diagonal एक दूसरे को bisect करते हैं right angle पे. Am I correct? Please give me some response, right? Since rhombus is your parallelogram, वहाँ पे वो bisect करेंगे. Since rhombus is your kite, वहाँ पे वो एक दूसरे को perpendicular होंगे. तो rhombus के diagonal एक दूसरे को perpendicularly bisect करते हैं. ये तो हमें पता ही है. Hi Anna, everyone, please give me some response. Now the thing is how to utilize this property in this question. So first we'll assume that let ABCD is rhombus for which we are talking about all these things. Can you see this ABCD rhombus in the screen, everyone, or on the screen? Can you see this ABCD rhombus, everyone? Okay. Now, next. Now for this rhombus, diagonals are 6 centimeter and 8 centimeter. Let us see the diagonals. AC and BD. Let their point of intersection be O. So here AC equal to 6 centimeter and BD equal to 8 centimeter. Can you see this AC and BD, everyone? Hi Anna. Hi Anna. Come on, quickly. Chalo. अब AC और BD उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है O. अब हम यहाँ पे आगे क्या कर सकते हैं, टेल मी. ये राइट एंगल पे बाइसेक्ट भी करते हैं, राइट? दे आर बाइसेक्टिंग एट राइट एंगल, 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं. बाइसेक्ट कर रहे हैं मतलब ये AO AC का हाफ हो जाएगा और OD BD का हाफ हो जाएगा. एम आई करेक्ट? प्लीज गिव मी सम रिस्पॉन्स. पहले बाइसेक्शन का यूज करते हैं फिर राइट एंगल का यूज करते हैं. हमारा मेन एम है साइड फाइंड करना, राइट? यस किशोर. सो हियर since diagonals of rhombus bisect each other at right angle, so very first you will get angle, measurement of angle likho, direct angle likho. Angle DOC equal to 90 degree. AO is equal to OC equal to 1/2 AC, which is equal to 1/2 of 6, nothing but 3 centimeter. BO equal to OD equal to 1/2 BD, which is equal to 1/2 of 8, which is equal to 4 centimeter. Okay, it is clear to you, everyone? Hi Anna, quickly tell me yes if it is clear to you. Okay, now let us apply Pythagoras on right angle triangle DOC. Now in triangle DOC, can I say that DC square is equal to OD square plus OC square? OD is nothing, right? Or OD and OC, आपने already find किया है. OD is nothing but 4 and OC is 3. 4 square plus 3 square. 4 square is 16. 3 square is 9. 16 plus 9 will be 25. This will be your value of DC square. So square will go to that side. It will be square root 25. Final answer will be 5. Rohit, आप chewing gum खा रहे हो क्लास में? नहीं सर. तो क्या खा रहे हो? नहीं सर. कुछ खा ही नहीं रहे हो? अच्छा. हाँ, hide and seek. Okay. ठीक है. Continue, continue. चलो ये चीज क्लियर हुई स्टूडेंट्स? हाँ या ना? राइट. सो डीसी इज नथिंग बट योर वन ऑफ द साइड ऑफ रॉम्बस एंड रॉम्बस में सारी साइड्स इक्वल होती हैं, राइट? सो लेंथ ऑफ ईच साइड, अगर एक साइड आपको 5 सेंटीमीटर मिली है तो बाकी की सारी साइड भी आपकी
5 centimeters होंगी. इजी स्टूडेंट्स, पता चल रहा है आया ना हाउ वी कैन यूटिलाइज एवरीथिंग हियर, ऑल द प्रॉपर्टीज. सो हियर ईच साइड ऑफ रोम्बस, पर्टिकुलरली लेंथ ऑफ ईच साइड ऑफ रोम्बस इज इक्वल टू 5 centimeters. क्लियर है एवरीवन? आया ना? राइट, आसान है. चलो, दिस इज योर लेवल टू. दो तीन क्वेश्चन देखते हैं, फिर मैं आपको एक साथ लिखने का टाइम देता हूं. ओके, वैसे दो ही क्वेश्चन है लेवल टू में, क्वेश्चन 5 क्वेश्चन 6. सर कैन यू स्क्रॉल डाउन? Can you see this question number 6 on screen, everyone? Here in the figure, rent is rectangle, its diagonal meet at O. Find x if OR 2x plus 4 and OT 3x plus 1. Rectangle ke diagonals ki kya property hoti hai, mujhe kaun batayega? What can you tell about diagonals of rectangle? Yes, Nitya? Sir, in rectangle, diagonals bisect each other and are equal. Very good. So in rectangle, diagonals are equal. And they bisect each other. ये rectangle में diagonal कौन कौन से हैं सिद्धार्थ? ये rectangle में diagonal कौन कौन से हैं? Yes, sir. Sir, NR and आपकी वॉइस नहीं आ रही, आई गेस एनी माइक इश्यू. हाँ, अभी आ रही है. हाँ, सर, NR एंड TE. ओके, सो देयरफॉर NR इज इक्वल टू TE, कैन आई से लाइक दैट? हाँ या ना? यस सर. चलो रजत, अब मुझे इसको बाइसेक्ट करना है. बाइसेक्ट करने के लिए मैं क्या करूँ, किसके साथ मल्टीप्लाई करूँ? 2 के साथ मल्टीप्लाई करूँ कि 1/2 के साथ मल्टीप्लाई करूँ बोथ द साइड्स? सर 1/2. सर 1/2 के साथ मल्टीप्लाई करना है. सो 1/2 NR इक्वल टू 1/2 TE. क्या मैं हाफ से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ स्टूडेंट्स? प्लीज गिव मी सम रिस्पॉन्स. हाँ सर, मल्टीप्लाई कर सकते हो सर. थैंक यू रजत, थैंक यू. NR का हाफ क्या हो जाएगा? कैन आई से दैट OR विल बी 1/2 ऑफ NR? प्लीज लुक एट फ्रॉम द फिगर. मान्या मानसता, सॉरी मान्या मान, मैंने आपका नाम कंबाइन कर दिया. मान्यता मानसा, चेक क्या ये सही है? 1/2 ऑफ NR विल बी OR और नॉट? हाँ या ना? सौम्या रुकया, राइट. चलो सिमिलरली 1/2 ऑफ TE विल बी TU ओनली. रुकया पता चल रहा है? आयान, दिस इज क्लियर. चलो OR इज 2x plus 4, TO इज 3x plus 1 which is given in the question. यहाँ पे सिंप्लीफाई करके हम x फाइंड कर सकते हैं. समर्थ, एवरीवन, रोहित, राइट. हाँ, रेक्टेंगल आपको क्वेश्चन के अंदर दिया है तो फिर आपको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, राइट. ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या था कि फिगर दी नहीं थी इसलिए आपको ड्रॉ करना था, यहाँ पे ऐसा नहीं है, राइट. सो यू नीड नॉट टू ड्रॉ रेक्टेंगल इन योर बुक. सो देयरफॉर 4 - 1 इक्वल टू 3x - 2x. 4 - 1 = 3. 3x - 2x इज एक्स. एक्स इक्वल टू 3. और यहाँ पे आपको x की वैल्यू भी पूछी गई है स्टूडेंट्स. हाँ या ना? Come on, give me some response. उस टाइम आपको डबल लेना पड़ता है. एनआर इज 2 times 2x + 4 एंड टी इज 2 times 3x + 1. तो यहाँ पे क्या हुआ, दोनों तरफ आपका हाफ हाफ कैंसिल हुआ, वहां पे दोनों तरफ आपका 2 कैंसिल हो जाएगा लाइक दैट. चलो अब आप इसे नोट डाउन कर दो स्टूडेंट्स. ओपन योर रेगुलर बुक. यहाँ पे आपका इन क्लास एक्सरसाइज का लेवल 2 खत्म होता है.